नहीं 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 नहीं, रेफ्रिजरेटर कोई नहीं खोलेगा, थर्मोस्टेट कोई नहीं छेड़ेगा, गरम डिश कोई नहीं रखेगा। अगर आपके रेफ्रिजरेटर की कूलिंग इतनी ही नाजुक है तो इसे बचाने की नहीं, बदलने की जरूरत है। इंट्रोड्यूसिंग पाकिस्तान फास्टेस्ट कूलिंग PEL रेफ्रिजरेटर, जिसकी इंस्टा कूल टेक्नोलॉजी है इतनी फास्ट कि अब कूलिंग की कोई टेंशन ही नहीं। PEL रेफ्रिजरेटर, ये है कूलिंग का नया स्टैंडर्ड।